जागे जागे रहते थे, खोए खोए रहते थे, करते थे प्यार की बातें। कभी तन्हाई में कभी पुरवाई में होती थी रोज मुलाकातें। तेरी इन बाहों में तेरी पनाहों में मैंने हर लम्हा गुजारा। तेरे इस चेहरे को चांद सुनहरे को मैंने तो जिगर में उतारा। कितने तेरे करीब था मैं तो तेरा नसीब था। होठों पे रहता था हर वक्त बस नाम तेरा। क्या तुम्हें